हेलो दोस्तों, वेलकम बैक टू माय चैनल बी क्रिएटिव विद नीलिमा मनीष। और आज मैं आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा काढ़ा लेकर के आई हूँ जो कि सर्दी से, ज़ुकाम से और सर्द खांसी से और कफ से बहुत राहत देगा। मुझे जब भी सर्दी खांसी होती है मैं इसको ज़रूर बनाती हूँ और ट्रस्ट में ये बहुत फ़ायदा करता है। कुछ ही देर में आपको सर्दी ज़ुकाम से बहुत राहत दिलाएगा। तो यहाँ पे मैंने लिया है करीब 3 कप पानी, जो कि जब सारे इंग्रेडिएंट इसमें डाल देंगे तो इन्फ्यूज़ होने के बाद वो 1.5 कप बचेगा। तो यहाँ मैंने 3 कप पानी लिया है। आपको जितना भी बनाना हो आप उससे डबल पानी लोगे। तो जब ये पानी बॉयल हो जाएगा उसके बाद हम लोग इसमें सारी चीज़ें डालेंगे। आप एक बार इस काढ़े को बना के ज़रूर देखिएगा, ये बहुत फ़ायदा करता है। सर्दी खांसी हो, ज़ुकाम हो और कफ में भी बहुत फ़ायदा करता है। तो इसमें जितनी भी सारी चीज़ें मिली हुई हैं वो थोड़ी सी गर्म तासीर की हैं, बट इतनी ज़्यादा नहीं है कि आपको नुकसान पहुंचा सके। तो चलिए शुरू करते हैं, अपनी वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो सबसे पहले इसमें हमको चाहिए होगा जराकुस। को इंग्लिश में क्या कहते हैं मैं मेंशन कर दूंगी, और इसका प्लांट है वो भी मैं आपको डिस्प्ले कर दूंगी कैसा होता है। इसमें जिंजर की तरह से स्मेल आती है, बट ये जिंजर प्लांट नहीं है, ये जराकुस है जो कि कॉमन है, सभी हर जगह मिल जाएगा। तो मुझे यहाँ पे फ्रेश लीव मिली थी, मैंने फ्रेश डाली है। ड्राई भी मिल जाती है पंसारी के यहाँ, आप किसी भी आयुर्वेदिक शॉप में पंसारी का लोगे तो वो ड्राई भी दे देगा। तो ये मेन इंग्रेडिएंट है इसका जराकुस। ये सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है, ये गर्म होता है। देन हमने ली है काली मिर्च। यहाँ पे मैंने करीब 9 से 10 काली मिर्च ली है, जो कि मेरे 1 से 1.5 कप के काढ़े के लिए इनफ है। देन मैंने लिया है ये अदरक। आप सबको पता है अदरक जैसे सर्दी खांसी में बहुत फ़ायदा करती है, तो मैंने अदरक को ग्रेट करके नहीं, मैंने इसको कूट के लिया है। ग्रेट से ज़्यादा ही कूटने में इसका जो रस वो ज़्यादा अच्छे से निकलता है, ज़्यादा फ़ायदा करती है। देन मैंने ये 2 लौंग ली है। 2 लौंग इनफ है मेरे 1 से 1.5 कप काढ़ी के लिए। और ये याद रखिएगा कि इसका जो फूल है वो आप निकाल दीजिएगा, क्योंकि फूल बहुत गर्म होता है, तो फूल निकाल के ही आप इसको यूज़ करिएगा। लौंग बहुत फ़ायदा करता है, कभी भी सर में दर्द हो आप 1 कप पानी में 2 लौंग उबाल के पी लो, बहुत फ़ायदा करता है। तो लौंग भी जिससे गर्म होता है तो ये सर्दी जुकाम में बहुत फ़ायदा करता है। तो देन हमको चाहिए हल्दी चाहिए, हल्दी, और उसके बाद हमको सेंधा नमक चाहिए। तो चलिए शुरू करते हैं अपने काढ़े को। मैंने यहाँ ये जराकुस को पानी में डाल दिया है। मैंने 3 कप पानी डाला था, जैसा कि मैं पहले भी बता चुकी हूँ। और फ्लेम को आप लो मीडियम पे ही रखिएगा। देन उसके बाद ये उबल रहा है। देन उसके बाद मैं यहाँ पे अदरक और काली मिर्च को एक साथ फिर से दोबारा कोट लूँगी, क्योंकि काली मिर्च टूटेगी नहीं। देन मैंने यहाँ पे अदरक काली मिर्च वो डाल दी है। अब पीसी हुई आप काली मिर्च से ज़्यादा आप प्रेफर करिएगा कि आप खड़ी काली मिर्च को कूट के डालो, तो वो ज़्यादा असर करती है। देन ये मैंने 2 लौंग ली है, ये मैं 2 लौंग इसमें डाल दूँगी। अब इसको आप इन सब चीज़ों को इन्फ्यूज़ होने दीजिएगा जब तक कि ये आधा ना रह जाए पानी। उसके बाद हम इसमें थोड़ी सी हल्दी और सेंधा नमक ऐड करेंगे। ये देखिए हमारा ये पानी है जो करीब इवापोरेट होके हाफ रह गया है, और इस तरह का कलर आ जाएगा। थोड़ा सा ब्लैकिश ब्राउनिश कलर आ जाता है, क्योंकि इसमें सारे काली मिर्च अदरक सब कुछ इन्फ्यूज़ हो चुका है अच्छे से, सबका रस जो है वो अच्छे से पानी में मिल गया है। अब उसके बाद फ्लेम को बिल्कुल लो करिएगा। लो फ्लेम करने के बाद आप जो इसमें हल्दी डालोगे 1 चुटकी, ये देखिए मैंने पिंच ऑफ टर्मरिक ली है। ये आप हल्दी आप 1 पिंच डालोगे या आप 2 पिंच हल्दी डाल सकते हो। फ्लेम को लो रखिएगा, याद रखिए फ्लेम को लो ही रहने दीजिएगा। अब उसके बाद करीब 30 to 40 सेकेंड तक इसको हम बॉईल करेंगे, इसको चढ़ा रहने देंगे। एक बॉईल इसको लगा देंगे। एक बॉईल लग जाएगा, देन हम जो भी आप गैस पे हो या इंडक्शन पे हो आप उसको
ऑफ कर दोगे। अब उसके बाद हम इस काढ़े को आप छान लीजिए। जितना भी पीना हो, जब भी पीना हो, इसको गरम गरम ही पिया जाएगा। जैसे आप चाय पीते हो उतना ही गरम ये काढ़ा होना चाहिए। और काढ़ी को आप आधी कप से ज़्यादा नहीं पीजिएगा। तो आधा कप काढ़ा है। अब उसके बाद आप जब भी इसको पीने चलो, देन हम इसमें ये देखिए, ये सेंधा नमक गले में बहुत फ़ायदा करता है और ये आपके कफ को जो है गलाता है। तो सेंधा नमक आप ज़रूर ऐड करिएगा। तो मैंने बहुत ज़रा सा, करीब 2 से 3 पिंच सेंधा नमक ऐड किया है। अब इसमें चीनी नहीं डालनी है आपको, विदाउट शुगर पीना है। लेकिन जिसको ज़्यादा कड़वा लगे तो आप इसमें हनी ऐड कर सकते हो। हनी ऐड करके थोड़ा सा हल्का सा हनी ऐड करिएगा, बहुत ज़्यादा हनी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है। अदरवाइज़ अगर आप ऐसे ही पी सकते हो तो बेस्ट है, आप बस हल्का सा नमक डाल लीजिए, वैसे भी टेस्ट इसका अच्छा हो जाता है। थोड़ा सा कड़वा सा लगेगा क्योंकि इसमें काली मिर्च है, लौंग है, अदरक है। वही जो कड़वापन है वो आपके सर्दी जुकाम में वो ज़्यादा फ़ायदा करेगा। तो ये रही हमारे काढ़े की रेसिपी। आप लोग इसको ज़रूर इस सर्दी में ट्राई करिएगा और बच्चों को दे सकते हैं। यस, 2 से 3 साल के बाद के बच्चों को आप 1 चम्मच दे सकते हैं, वो भी हल्का सा रूम टेम्परेचर पे, गरम गरम मत दीजिएगा, रूम टेम्परेचर पे 1 चम्मच खाली आप दे सकते हो इसको। तो प्लीज़ अगर ये मेरा काढ़ा अच्छा लगा, आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और कोई भी क्वेश्चन हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट सेक्शन में आप कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हैं। तो चलिए मिलती हूँ आपके नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।